और आज कटे कल्याण में इसलिए यहाँ आपके बीच में आए हैं, हमारे शासकीय योजनाओं की जानकारी हम लोग लें। बहुत सारी योजनाएं हम लोग चलाते हैं, मंत्रालय में बैठ के अधिकारियों के साथ बैठ के विधानसभा में सब सत्ता पक्ष विपक्ष सब बैठ के बहुत सारे योजनाओं की स्वीकृति हम लोग देते हैं। वो हमारे यहाँ लागू है कि नहीं है। जैसे राशन कार्ड सबका बना है, बन गया। अच्छा, जिसका नहीं बना वो हाथ उठाए, क्योंकि बात सबका होगा। किसी की नहीं बना हो तो हाथ उठाए। सबका बन गया राशन कार्ड। कितना किलो मिलता है? 35 किलो। 3 जने तब भी 35 किलो मिलता है, 4 जने तब भी, 5 जने 5 से ऊपर हो गया तो फिर 7 किलो के हिसाब से मिलता है। और क्या क्या मिलता है आपको? चना भी मिलता है, शक्कर भी मिलता है, गुड़ भी मिलता है, नमक मिलता है, मिट्टी भी मिलता है।